Welcome to the today's lecture. It's a very first lecture about thermal power plant. So thermal power plant is very important if we talk about the India's power system, or we can say the power installed capacity. But to know more about the thermal power plant, we first understand what are the different components of the thermal power plant, what are the different categories of instruments which are there, and before that, why we should go for thermal power plant. Okay, so first of all, if we talk about the thermal power plant, then it's like a conversion mechanism, you can say. I hope I'm audible to you all properly. Just type yes in the chat box so that I can understand. I hope I'm audible properly, right? Okay, so now if we talk about the thermal power plant, as you see, it's a very huge structure and it is used for generating electricity. Now the main source of power, or we can say the energy in the thermal power plant, is that from the chemical energy which is stored in the form of coal or a fossil fuel. Now if we talk about the coal and fossil fuels, that means the heat is involved. So you agree that if the coal or any chemical fuel, if we are burning it, and then definitely heat is going to produce, and how efficiently we are going to manage that heat and how efficiently we are going to convert that heat into electricity, that is what we are going to learn today, how the thermal power plant works, what are the advantages, disadvantages, how the thermal power plant is having its components, what are the different equipments, how the functions which are done by these equipments, and different types of components. Those components are there, those components are also having their subtypes. Say for example, if we are having a boiler as a part or a component of a thermal power plant, then boiler also has different varieties of types. Okay, so which type of boiler is useful for us, which type of boiler is suitable for us, these all things we are going to learn. Okay, then we are also going to learn about the very critical and we can say the equipments which are improving the efficiency of a boiler. So those are called as a superheaters, economizers, reheaters, air preheaters, and other many components of thermal power plant. Now as you know that burning of a fossil fuel or burning of a chemical, or we can say the coal most prominently, it is going to lead to generate what? One, definitely that is a heat. But second thing, which is that particular burning process is generating, is called as a smoke or a flue gases. So smoke and a flue gases are basically exhausted into the atmosphere. And if atmosphere is getting polluted, then it is not going to helpful for us. Thermal power plant should have the mechanism by which it will be reducing, or it will be controlling the amount of flue gases, or we can say the amount of adverse effect of these flue gases or a smoke on the atmosphere. Now as you know that we have seen first part, that is burning of fossil fuel and generating heat, converting that heat into electricity. But apart from that, we also seen that smoke and flue gases are generated, and then we want to go into the next problem or next point, that is called as a generation of ash. Say for example, after burning the coal, one thing which is releasing, which is helpful for us, is a heat. But second one, that is smoke or a flue gas, is not helpful for us. And third thing which is coming up, that is called as a ash. And also ash has a two types. One is called as a wet ash and one is called as a fly ash. So these two ash jo component hai, ye dono component hame aaj seekhna hai kis tarah se hum isko handle karte hai, kis tarah se iska disposal karte hai. और ये सारी चीजें आपको थर्मल पावर प्लांट से रिलेटेड है. ओके, नाउ समटाइम्स
you observe that there are some diesel generator plants, or we can say the DG set. Those DG sets are limited with the number of power, or we can say the number of kilovolt ampere rating. So KVA rating of a transformer which is associated with the generating station is also different. And if we talk about the transformer, then if transformer is different, big capacity, then the generator will also has a different capacity, different features. So one feature which we can say about the generator is that, as generator is an electrical machine, so electrical machine is going to generate electricity by using the prime mover. We call it as a prime mover because it is rotating the electrical generator. So once that particular generator is being rotated, then it is converting electricity. But during that process, maybe that generator is experiencing the heating process, or there is an internal heat which is produced inside the generator. Now we have to cool that. Second, there will be a very high amount of voltages which are leading to the insulation problem. So we need an insulation in our generator. So ye point aapko samajh mein aaya generator ke bare mein. So these all the points we are going to cover in today's lecture. Okay, so abhi hum log baat karte hain hamare very first point ki, that whenever we are installing this thermal power plant, okay, whenever we are installing this thermal power plant, you know that there are some locations where we can say that thermal power plant can be installed easily, or it will be efficient, or it will be having a more advantages. So we have to select the site. We have to select the site due to which you can get a more efficient operation of a thermal power plant. So now I am asking you one question. Be ready in the chat box. If I want to invest my money and install a thermal power plant, what will be the probable location you think those locations will be suitable for thermal power plant? Or if you want to select a site for a thermal power plant, what exactly you are looking forward? Just type the answer in the chat box. So if we talk about the thermal power plant, we can install the thermal power plant when where we can get the most prominent fuel, that is our coal. So if you are getting the coal in a very abundant quantity, then we can say that this place is very useful for our thermal power plant. So that is the very first point. Second point, as you say that it is a working on converting the water into steam, so we required a large amount of water. Maybe it is required for the cooling purpose, or maybe it is required for the purpose of converting it into the steam. So we required a large amount of water. Then there should be an ample amount of space, or we can say that ample amount of arrangement for our ash disposal. So if you are able to get some space or some mechanism by which we are going to dispose of the ash which is generated, then definitely this particular space will be helpful for us. Then if we are installing such a huge plant, then we are not in a position to just say ki hamare paas itni hi jagah hai, or it may not be a shortage of available land. So space requirement is much more, and the land should be having in a good quantity, so that we will be having the expansion plans in our mind, so that we can do that. So that is the third, or we can say the fourth requirement. Then most important requirement is that whenever a thermal power plant is being installed, the huge amount of machinery has to be taken from the machine manufacturer location to the thermal power plant location. Say for example, how many of you know about the big machinery manufacturing companies like Siemens, ABB, right, BHEL,
and Crompton Greaves, right? So these are the one of the major companies which are manufacturing the equipments which are required in thermal power plant. Apart from this, also Kirloskar or the companies who are manufacturing pumps and motors, different piping mechanism, okay, then some storage tank mechanism. These all equipments are needed in a thermal power plant. So most important thing we want is that the transportation facility. So transportation facility is related with your raw material, related with your machinery, and then most important is that it is related with your manpower. So if you are having a residential area which is away from the thermal power plant, then it's very must that a company who is installing or who is constructing this thermal power plant should have a residential colony, okay, where people can stay and people will be easily transported to the thermal power plant location. Okay, so this is how we are going to the next level. That is what another things which are required. Okay, so next thing which we can say that if this kind of power plant is using coal as a raw material and they are burning the coal, then there is a chances that this smoke and this flue gases will be dangerous for the human beings. If the human being is surrounded by the power plant 24/7, and for that purpose the power plant location should be away from the populated area, or we can say the densely populated area. Jitna kam jagah pe log reh rahe hai uske aaju baju mein utna acha hai, because of which the people who are living nearby thermal power plant may not experience any kind of fatality aur unke jaan ko koi bhi jokhim nahi hoga. Okay, yahan tak clear hai sabko? I hope so. Just type yes in the chat box so that we can go ahead. Now as you say, aapke mind mein ek sawal aayega, and that question is, sir, agar humne populated area se dur thermal power plant install kiya, तो हमने जो इलेक्ट्रिसिटी बनाया है या थर्मल पावर प्लांट ने इलेक्ट्रिसिटी जनरेट किया है, तो उसे खरीदेगा कौन? हु इज गोइंग टू बाय आवर इलेक्ट्रिसिटी? एंड फॉर दैट पर्पस वी कैन कीप अनदर पॉइंट इन आवर माइंड दैट द थर्मल पावर स्टेशन शुड बी नियर टू द लोड सेंटर. एंड इफ द थर्मल पावर प्लांट इज नियर टू द लोड सेंटर, देन इट विल बी क्रिएटिंग अ गुड अमाउंट ऑफ financial success, or you can say the financial profit. I hope yahan tak sabhi ko clear ho gaya hai. Abhi hum log dekhte hai, if we are going to install the thermal power plant, what are the different advantages over the other types of power plant? So before going to that, what are the different other types of power plant, you know, just type it in the chat box. So as we can see, the other types of power plant are, yes, hydro power plant, nuclear power plant, diesel power plant, yes, then also we have gas generator, gas turbine power plant, then we have some non-conventional power plants like solar power plant, wind power plant, then we have biomass, methanol, tidal power plant, right? So these all are the different, or hybrid power station, yes. So these all are the different types of power generating plants. But if we are comparing these all and then we are trying to decide whether we should install a thermal power plant or not, then we can say that the thermal power plant has some advantages. So what are those advantages? So first of all, if we talk about the initial cost, okay, so if we are talking about the initial cost, then we can say that the thermal power plant has a less amount of
requirement of initial cost if we are comparing it with the hydro power plant. अगर हम हाइड्रो पावर प्लांट के साथ उसको कंपेयर करते हैं तो हमें पता चलेगा कि हाइड्रो पावर प्लांट को इंस्टॉल करने के लिए वी रिक्वायर्ड टू इंस्टॉल अ डैम एंड टू इंस्टॉल अ डैम वी रिक्वायर्ड टू रिलोकेट द पीपल हु विल बी कमिंग अंडर द वाटर कैचमेंट एरिया. नाउ दैट पर्टिकुलर कॉस्ट इज ट्रिमेंडसली हाई विथ कंपेयर्ड टू द इंस्टॉलेशन ऑफ थर्मल पावर प्लांट. So we can say this is a very first advantage. Second, if you talk about again comparison with the hydropower plant, because most of the people think hydropower plant is very cost effective plant, usme kuch paisa nahi hai, barish aata hai, dam fill hota hai, reservoir mein pani bhar jata hai, then niche aake wo automatically gravity se aapka generator chalta hai, but wo dam wahan pe upar install karne ke liye, वो डैम वहां पे कंस्ट्रक्ट करने के लिए बहुत सारा एक्सपेंसेस, बहुत सारा टाइम, एनर्जी, इफोर्ट्स आपको क्या करना होता है, इन्वेस्ट करना होता है. और उसके कंपैरिजन में जो एनर्जी मिलती है, इट इज दो इट लुक्स लाइक अ फ्री और वी कैन से वेरी लेस कॉस्टली, बट इट इन्वॉल्व्स अ कॉस्ट ड्यूरिंग द इनिशियल टाइम. नाउ अगर हम उसके स्पेस की रिक्वायरमेंट को देखते हैं, say for example a hydro power station has a space requirement for its dam, or we can call it as a reservoir, then penstoke, those are the pipes which are coming down, and the turbine and DG set and the generator set, and then the tail rest where the water is going out from the hydro plant. ये सारे जगह को अगर हमने calculate किया, the amount of space which is required by a hydro power station is way much larger than comparing it with the coal or we can say the thermal power plant. So, एक advantage क्या है thermal power plant का, कि hydro power station के comparison में इसे कम जगह लगती है. It requires a less space as compared to the hydro power station. Now, going to the next advantage, I would like to say that the fuel cost, okay, the fuel cost which is required, that is for a coal, and if we are comparing it with the say for example the coal has a cost, some x amount of cost per kilograms or per 100 kg, then that particular cost is basically reduced, or we can say it is basically way back, it is very cheap if we are comparing it with the cost of the gas power plant. So gas power plant ka main fuel hai aapka gas. Gas ke bina wo plant chalega nahi. So definitely you require to use a natural gas or a gas which is useful for the gas turbine. But to procure that gas, you require to spend a large amount of money. Okay, and for that purpose, we can say the cost which is involved in the coal fuel or a thermal power plant is very much less than comparing it with the gas power station. Now, apart from this, we also one advantage that thermal power plant we can install anywhere. Maybe yes, we required the space which is near to the coal mines, we required a space near to the river or a sea, but yes, we can install the thermal power plant anywhere because we can transport the coal. Okay, so if the load center is nearby, we can transport the coal by any means, like from the roadways, or we can transport it by the seaways. Okay, so कोई भी तरीके से हम coal को transport कर सकते हैं. And after doing that transportation, we can burn that coal and generate the electricity. Now, moving to the next is that if we consider all the space, we consider all the equipments, we consider all the devices which are involved, and the fuel quantity we considered, ये सारे consideration करने के बावजूद भी हमारा जो thermal power plant है वो बहुत ज्यादा आपको पावर जनरेट करके
दे सकता है ए स्मॉल यूनिट फ्रॉम 100 मेगावाट ऑफ पावर टू मैक्सिमम यूनिट विच इज इंस्टॉल नाउअडेज इज ऑफ 800 और 850 मेगावाट इंस्टॉलेशन इन इंडिया. ओके, सो यहां तक सबको क्लियर है? सो वॉट एवर यू हैव लर्न टूडे जस्ट टाइप दोज पॉइंट्स इन द चैट बॉक्स सो दैट आई कैन अंडरस्टैंड व्हाट आर द पॉइंट्स यू हैव रिमेंबर. ओके, गो अहेड. ओके, आगे बढ़ते हैं. डिसएडवांटेज, अभी थर्मल पावर प्लांट के डिसएडवांटेज के बारे में अगर बात करेंगे तो सबसे पहला डिसएडवांटेज आपको क्या लगता है? ए वेरी वेरी फर्स्ट दैट एवरी टाइम वी हैव टू बर्न द फ्यूल, एवरी टाइम वी हैव टू बर्न द फ्यूल इट मींस एवरी टाइम वी हैव टू स्पेंड फॉर द कोल, कोल के लिए हर बार खर्चा करना पड़ेगा आपको, राइट? सो कोल के लिए अगर खर्चा करना है एंड उसके ऊपर आपका इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन अगर डिपेंडेंट है तो इसका मतलब ये है कि आपके थर्मल पावर प्लांट का रनिंग कॉस्ट जो होता है वो बहुत ज्यादा है. सेम अगर एग्जांपल लेंगे आप तो आपके पास एक व्हीकल है जो एक लीटर पेट्रोल में समझो 100 किलोमीटर जाती है और एक दूसरी व्हीकल है जो एक लीटर पेट्रोल में समझो 20 किलोमीटर जाती है. तो 20 किलोमीटर जाने वाली जो व्हीकल है डेफिनेटली इट्स रनिंग कॉस्ट इज हाई, तो आपको 100 किलोमीटर जाने के लिए वो दूसरे टाइप के व्हीकल में 500 रुपीस का पेट्रोल जो है वो फिल करना पड़ेगा या 5 लीटर का जो पेट्रोल है वो फिल करना पड़ेगा. ओके, सो आई होप यहां तक सभी को क्लियर है पॉइंट. आगे बढ़ते हैं. अपार्ट फ्रॉम दिस कॉस्ट अगेन एक मेजर कॉस्ट है जो इन्वॉल्व है एंड दैट कॉस्ट इज ऑफ योर हेल्थ एंड योर नेचर. नेचर को ये बहुत ज्यादा डैमेज करता है एंड इट हैज अ कॉस्टली इन टर्म्स ऑफ द पॉल्यूशन विच इज क्रिएटेड. जो थर्मल पावर प्लांट पॉल्यूशन क्रिएट करता है वो पॉल्यूशन काफी ज्यादा क्वांटिटी में क्रिएट करता है एंड बिकॉज ऑफ दैट यू कैन से दैट द थर्मल पावर प्लांट इज हैविंग दिस काइंड ऑफ डिसएडवांटेज वेयर द स्मोक, फ्ल्यू गैसेस, ऐश, this kind of all type of pollution is created and that's why we have to take care of the thermal power plant. Now the equipments are so huge, as you seen here equipments are so huge, they are very complicated, like fuel, air supply, turbine, condenser, feed water pump, then makeup water pump, warm water pump, cooling tower, cooled water, electric generator. These all are the equipments which are there, which are very much costly from the maintenance point of view. Agar maintenance karne jaye hum ye equipments ka, so it becomes very much costly. Okay? So this is another disadvantage you can say. Now if you talk about the boiler, turbine, then again pumps and the control room operations, it is very much needed that the people should have a proper knowledge, proper skills, so that they can work in a thermal power plant. Koi bhi normal wireman, koi bhi normal engineer, electrician, supervisor thermal power plant mein kaam jaake turant nahi kar sakta, kyunki ये प्लांट में बहुत सारे कॉम्प्लेक्सिटी इन्वॉल्व है. आप में से कोई भी थर्मल पावर प्लांट में काम करता है या कर चुका है जस्ट टाइप यस इन द चैट बॉक्स, तो आपको पता होगा कि जैसे ही आपका अपॉइंटमेंट हो जाता है आपको पहले काफी रिगरस 6 महीने का 1 साल का ट्रेनिंग दिया जाता है ताकि आपको थर्मल पावर प्लांट के बारे में, आपको जो काम करना है उसके बारे में पता चले. क्यों? क्योंकि अगर उस पर्टिकुलर एक्टिविटी में कोई भी स्मॉल मिस्टेक होता है, अगर कोई भी एक पंप समझो बंद हो गया
और उसको आपको मेंटेन करना है, और आप अगर मेंटेन नहीं कर पा रहे टाइम पे, तो बिकॉज ऑफ दैट वन स्मॉल सिंगल पंप आपका पूरा प्लांट जो है वो शटडाउन हो सकता है। अभी यहाँ पे मजे की बात ऐसी है कि मोस्ट ऑफ द थर्मल पावर प्लांट्स में बहुत सारे ऐसे क्रिटिकल पंप्स होते हैं, ऐसे इक्विपमेंट्स होते हैं, उनके स्टैंड बाय इक्विपमेंट भी होते हैं। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ वर्ड स्टैंड बाय इक्विपमेंट? मतलब एक काम करने वाला जो डिवाइस है या इक्विपमेंट है, उसके जैसा दूसरा एक और इक्विपमेंट वहां पे ऑलरेडी तैयार रहता है। तो अगर एक के ऊपर आप मेंटेनेंस का काम करेंगे तो दूसरा आपका प्लांट का लोड जो है वो संभाल सकता है। ओके, यहां तक सबको क्लियर है? जस्ट टाइप यस इन द चैट बॉक्स एवरीवन। आई वांट एवरीवन टू बी रिप्लाइंग इन द चैट बॉक्स, ओके, सो दैट आई कैन अंडरस्टैंड यू आर रियली लिसनिंग और व्हाट यू आर डूइंग। ओके गुड। सो अभी हमारे पास एक डायग्राम है यहाँ पे, विच इज वेरी प्रोमिनेंटली नोन एज अ स्कीमेटिक डायग्राम, स्कीमेटिक डायग्राम ऑफ द पावर प्लांट। ओके, सो दिस डायग्राम यू मस्ट ड्रॉ इन योर नोटबुक। अभी आप ऐसा मत सोचो कि हमारी एग्जाम ऑनलाइन है या थ्योरेटिकल है, आपको लिखने का प्रैक्टिस तो करना ही है। ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू राइट डाउन द फर्स्ट होमवर्क क्वेश्चन, दैट इज एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ द थर्मल पावर प्लांट। सेकेंड, यू हैव टू राइट डाउन द क्वेश्चंस आंसर, दैट इज अ चॉइस ऑफ साइट, हाउ वी आर गोइंग टू सिलेक्ट द साइट फॉर द थर्मल पावर प्लांट। एंड थर्ड होमवर्क क्वेश्चन इज दैट ड्रॉ द डायग्राम ऑफ स्कीमेटिक डायग्राम ऑफ थर्मल पावर प्लांट, जो भी अभी मैं आपके सामने स्क्रीन शेयर कर रहा हूं। ओके, तो ये सारे क्वेश्चन के आंसर आपको आपके नोटबुक में लिखना है। एंड यस, यू ऑल आर अटेंडिंग दिस, यू आर अटेंटिव। तो अभी मैं आपको ये पूरा जो स्कीमेटिक डायग्राम है वो मैं एक्सप्लेन करता हूँ। अभी यहाँ पे आपको अगर ये दिख नहीं रहा है तो यू कैन जूम इट इन योर मोबाइल, मोबाइल को आप हॉरिजॉन्टल करके भी ये पूरे डायग्राम को हॉरिजॉन्टली अच्छे से देख सकते हो। इवन विद द यूजिंग योर टू फिंगर्स यू कैन जूम इन टू लर्न अबाउट इट मोर डिटेलली। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। ओके, सो बिफोर गोइंग टू द स्कीमेटिक डायग्राम वी आर ऑल्सो गोइंग टू डिस्कस अनदर थ्री इंपॉर्टेंट डिसएडवांटेजेस ऑफ थर्मल पावर प्लांट। द वन इज दैट द स्टार्टिंग टाइम रिक्वायर्ड इज सो मच हाई। मतलब अगर आपने थर्मल पावर प्लांट को गलती से बंद कर दिया और आपको अगर लगता है कि हमें और एक बार उसको चालू करना है, तो वो ऐसे आपने जैसे बटन दबाया और ऊपर का फैन चालू हो गया, ऐसे नहीं होता है। इसको चालू होने में मिनिमम 6 से 8 घंटा लगता है इन द कोल्ड कंडीशन। ओके, अभी पूरा आपका जो प्लांट है उसको पहले ठंडा भी करना पड़ता है, मतलब बंद करने के बाद भी तुरंत बंद नहीं होता, उसको कोल्ड मतलब कोल्ड कंडीशन में लेके आना पड़ता है। आफ्टर दैट व्हेन द प्लांट इज नॉट वर्किंग कंडीशन, उसका जो जनरेटर है, टर्बाइन है, उसको एक स्मॉल अमाउंट ऑफ हीट या स्मॉल अमाउंट ऑफ स्टीम प्रोवाइड करके उसको रनिंग कंडीशन में रखा जाता है। कभी भी जनरेटर को या टर्बाइन को ऐसा स्टॉप कंडीशन में हम नहीं रख सकते। जैसे अभी हमारे पास समझो फैन है, तो वो फैन को हम क्या कर सकते हैं, बंद होने के बाद उसको रोक के वैसे ही रखेंगे। ओके, बट टर्बाइन एंड जनरेटर जो है आपके थर्मल पावर प्लांट का, उसे आपको टर्निंग गियर, उसको बोलते हैं टर्निंग गियर पे उसको रखना ही होता है, जिसकी वजह से आपके शाफ्ट का डिफॉर्मेशन ना हो। ओके, शाफ्ट का डिफॉर्मेशन मतलब क्या, अगर आपने वो काफी लंबा बहुत सारे टर्न का जो शाफ्ट है, से फॉर एग्जांपल दिस इज अ शाफ्ट ऑफ अ टर्बाइन एंड जनरेटर असेंबली, तो जैसे ही इसका खुद का ही वेट बहुत सारे टनों का है, 100 टन 200 टन जो भी है, तो वो उसके वेट से क्या हो जाएगा, बेंड हो जाएगा। ओके, उसको बोलते हैं डिफॉर्मेशन। और वो डिफॉर्मेशन ना हो इसके लिए उसको हमेशा रोलिंग या रोटेटिंग करके रखते हैं। ओके, तो ये बहुत सारे कॉम्प्लेक्सिटीज में इन्वॉल्व है। तो हमने जैसे डिसएडवांटेज देखा, सबसे पहला डिसएडवांटेज देखा
रनिंग कॉस्ट इज हाई. सेकेंड डिसएडवांटेज देखा, इट पॉल्यूट्स एटमोस्फियर वेरी व्हाट डू यू से ड्रास्टिकली. देन वी ऑल्सो सीन दैट मेंटेनेंस कॉस्ट इज वेरी हाई. देन वी हैव सीन दैट वी रिक्वायर्ड अ वेरी स्किल्ड मैन पावर एंड देन वी हैव सीन दैट द स्टार्टिंग टाइम इज वेरी हाई. सो वी मस्ट हैव टू स्टार्ट दिस थर्मल पावर प्लांट 6 to 8 hours prior to our requirement. Okay. Then, if we talk about the efficiency, now ये जो trans ये जो आपका thermal power plant है, it works on the principle of Rankine cycle. ये word आप आपके notebook में note करके रखिए. Rankine cycle पे ये काम करता है और इसका जो overall thermal efficiency जो रहता है, इट्स वेरी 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 लो. मतलब अगर आपने 100 रुपए खर्चा किया, आपको 30 रुपए का सिर्फ सामान बाहर मिलेगा. मतलब अगर आपने 100 किलोग्राम का किलोग्राम एनर्जी को अगर सिर्फ उसका यूनिट है मेरे ख्याल से उसका यूनिट है किलोवाट पर केजी ऐसा कुछ यूनिट है उसका, मैं आपको बताता हूँ उसके बारे में भी. तो कितने किलोवाट कितने केजी में बनेगा, मतलब 1 किलो अगर हमने 1 kg of coal if we burn, so how much kilowatt energy we are going to get out of it? So वो जो उसका ratio है, वो सिर्फ 30% के आसपास है, 20 से 30%. मतलब ये सबसे हम बोल सकते हैं ना, ऐसे कुछ employees रहते हैं कामचोर employees, वैसे type का ये plant है. बहुत ज़्यादा losses है इसके अंदर. कैसे losses है, कहाँ पे losses होते हैं, ये सारी चीजें हम देखने वाले हैं. ठीक है, so I hope यहाँ तक सभी को clear है. Okay, so we have seen the very first two topics of our syllabus: thermal power plant, how it works, what are the advantages, disadvantages, and where we can locate the thermal power plant. Okay, so this is it for the first lecture. Okay, so we are stopping here for our first lecture. यहाँ तक सबको समझ में आया? So today we are going to start with our second lecture of thermal power plant and understanding how the thermal power plant works basically. So in this we are going to learn about the schematic diagram of a thermal power plant. Okay, so when we talk about the thermal power plant, the ultimate outcome of a thermal power plant is the electricity. So now I will start the laser pointer and will show you that we are going to supposed to reach here, that is 3-phase supply which is coming out of the generator. Okay, so our generator has a capacity to convert the mechanical energy into electricity. Okay, now generator is driven by some kind of prime mover. The prime mover has a mechanical energy and that prime mover for our thermal power plant is turbine. Okay, now the turbine which is rotating the shaft of a generator needs some amount of energy. It requires some energy by which it will rotate the shaft of a generator and produce electricity. Then turbine has its own mechanism in which the high pressure steam is given to the turbine, and because of the high pressure steam the turbine starts rotating and deliver its pressure to the turbine blades, and turbine blades are now converting the amount of the potential energy and kinetic energy into the rotational energy of our turbine. So turbine में ultimately एक rotational energy क्या होता है, convert होता है जो high pressure steam से उसे मिलता है. Now that high pressure steam is after giving its power to the turbine becomes the low pressure steam. तो steam का जो pressure है वो क्या हो जाता है, यहाँ पे इस जगह पे कम हो जाता है, काफी कम हो जाता है. ओके, एंड दैट स्टीम इज गिवन टू द कंडेंसर. नाउ कंडेंसर हैज द वर्किंग प्रिंसिपल सेम एज अ हीट एक्सचेंजर. नाउ व्हाट डू यू मीन बाय हीट एक्सचेंजर? हीट एक्सचेंजर मतलब क्या, हमारे पास दो लिक्विड है,
Say for example, in this container I have one liquid and in this container I have another liquid. अभी ये जो liquid है, ये liquid काफी hot है, इसका temperature काफी ज्यादा है, और ये container में जो liquid है वो काफी cold है. तो what will happen between these two fluids without touching each other? इसमें जो content है वो इसके content को touch नहीं करने वाला है. It will be having only a tubes. अभी दो ट्यूब्स है आपके पास, एक बड़ी ट्यूब है और उसके अंदर से जाने वाली छोटी ट्यूब है. ये दोनों ट्यूब्स मेटल का है फॉर एग्जाम्पल. तो अंदर का जो ट्यूब है उसमें से एक फ्लूइड जा रहा है और बाहर का जो ट्यूब है उसमें से दूसरा फ्लूइड जा रहा है. तो एक में से क्या जा रहा है, आपका लो प्रेशर स्टीम जा रहा है और दूसरे में कूलिंग वाटर जा रहा है. कैन यू सी हियर कूलिंग वाटर? तो एक ट्यूब अंदर से ऐसे जा रहा है कूलिंग वाटर, द वाटर विच इज कूलिंग द दिस स्टीम. ओके, और ये स्टीम को कंडेंसर में क्या किया जाता है, कंडेंस किया जाता है, मतलब उसको ठंडा किया जाता है. अभी स्टीम अगर ठंडा हो गया तो उसका रूपांतर किसमें होने वाला है, डेफिनेटली कंडेंसेट में होने वाला है. कंडेंसेट मतलब आपको अगर मैं डेली लाइफ का एग्जाम्पल दू, तो आपने कोई ठंडा बॉटल फ्रीजर में से या फ्रिज में से निकाला और उसको बाहर रखा, तो वो बॉटल के बाहर जिस तरह से पानी जम जाता है दैट इज कॉल्ड एज अ कंडेंसेट. तो वो कंडेंसेट आपको ये प्लांट में दिखाई देगा और वो स्टीम टू वाटर जो कन्वर्जन हुआ है वो आपके कूलिंग वाटर की वजह से हुआ है. ये कंडेंसर नाम के हीट एक्सचेंजर की वजह से हुआ है और फिर ये स्टीम जाती है वाटर बन के यहां पर, और यहाँ पे सीईपी होता है. सीईपी स्टैंड्स फॉर कंडेंसेट एक्सट्रैक्शन पंप. ये थर्मल पावर प्लांट के जमीन के साथ अगर हमने कंपेयर किया तो जमीन के सबसे नीचे, मतलब अगर वर्टिकली हम लोग अगर उसको व्हाट यू कैन से उसको अगर हम लेयर बाय लेयर देखते हैं, फर्स्ट फ्लोर पे सेकंड फ्लोर पे, तो थर्मल पावर प्लांट के सबसे लोएस्ट पॉइंट पे आपका ये कंडेंसेट एक्सट्रैक्शन पंप लोकेटेड रहता है. उसके बाद लो प्रेशर हीटर, देन बॉयलर फीड पंप. अभी लो प्रेशर हीटर का काम क्या है, ये जो कंडेंसेट आया है अभी हमारे पास उसे थोड़ा हीट करना होता है. सो लो प्रेशर स्टीम से हम इसको हीट करते हैं. अभी यहां पर भी दिस हीटर इज ऑल्सो कॉल्ड एज अ हीट एक्सचेंजर. ये हीट एक्सचेंजर ही है, वो एक फ्लूइड में से हीट निकालता है और दूसरे फ्लूइड को हीट प्रोवाइड करता है. आफ्टर दिस हीटेड वाटर इज नाउ गिवन टू द बीएफपी, दैट इज बॉयलर फीड पंप. बॉयलर फीड पंप एक आपके पूरे पावर सिस्टम में एक ऐसा पंप है जिसकी वजह से आपका पूरा साइकिल जो है वो अच्छे से चल रहा है. बॉयलर फीड पंप आपके बॉयलर के प्रेशर से ज्यादा प्रेशर ये पानी को प्रोवाइड करता है. ये पानी का जो प्रेशर है, ये सीपी से आया हुआ जो पानी है, यहाँ पे गर्म हुआ पानी है, इसमें भी स्टेजेस रहते हैं, एलपी हीटर 1, एलपी हीटर 2, एलपी हीटर 3. ओके, फिर उसके बाद बॉयलर फीड पंप की तरफ जाता है. बॉयलर फीड पंप के पहले एक टर्मिनोलॉजी है या एक डिवाइस है, वो होता है डियरेटर. डियरेटर यहाँ पे डायग्राम में नहीं दिखाया है, बट डियरेटर का फंक्शन ये होता है कि वो उस कंडेंसेट में अगर कोई एयर जमा है तो वो एयर को पानी से अलग करता है. ओके, सो दिस इज एन एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन फॉर यू, बट अगर नहीं चाहिए तो मत ध्यान में रखो, ठीक है. तो बीएफपी का काम है बॉयलर फीड वाटर पंप, बॉयलर फीड वाटर का प्रेशर बढ़ाना. कितना बढ़ाना, बहुत ज्यादा बढ़ाना. हाईएस्ट प्रेशर जो होता है पूरे सिस्टम में, जो किधर भी होगा पूरे सिस्टम में, तो हाईएस्ट प्रेशर आपके बीएफपी के आउटलेट में होता है. तो यहां से ये हाईएस्ट प्रेशर से पानी जो है वो आपके इकोनोमाइजर थ्रू, यहाँ पे एचपी हीटर भी है, हाई प्रेशर हीटर भी है, हाई प्रेशर हीटर के बाद वो पानी को और गर्म करता है और फिर इसे इकोनोमाइजर में से लेके जाके वो बॉयलर को प्रोवाइड करता है. ओके,
सो यहां तक आपको समझ में आया, दिस इज वी कॉल इट एज अ फीड साइकिल, फीड वाटर साइकिल, जो आपके कंडेंसर से शुरू होती है. ओके, कंडेंसर से शुरू होती है, सीपी से, लो प्रेशर हीटर से, बीएफपी से, एचपी हीटर से, देन आपके इकोनोमाइजर से शुरू होके फिर वो बॉयलर में पानी पहुंचता है. ओके, नाउ बॉयलर में जब पानी पहुंचता है, दैट वाटर शुड बी हीटेड इन द बॉयलर, एंड फॉर दैट पर्पस यू रिक्वायर्ड द बर्निंग प्रोसेस. तो बॉयलर में पानी पहुंच गया, इधर तक आपको समझ में आया ये डायग्राम? परफेक्ट. अभी हमें देखना है, जब ये पानी बॉयलर में पहुंच जाता है, तो बॉयलर में पानी पहुंचने के बाद उसका स्टीम में कन्वर्जन होता है बिकॉज ऑफ द बर्निंग प्रोसेस. सो नाउ वी आर गोइंग टू सी द बर्निंग प्रोसेस. तो बर्निंग प्रोसेस में हमें दो चीजों की जरूरत है, मेरे ख्याल से तीन चीजों की जरूरत है. पहली चीज, जो चीज बर्न होने वाला है, मतलब फ्यूल, वी रिक्वायर्ड अ फ्यूल. सेकेंड थिंग, वी रिक्वायर्ड अ ऑक्सीजन, और वी कैन से द एयर. एंड थर्ड थिंग विच वी रिक्वायर्ड इज कॉल्ड एज अ इग्निशन सिस्टम, जो आपके फ्यूल को क्या करे, बर्न करे, तिल्ली लगाए या जो भी ये बोलते हैं ना, उसको जलाए. ये जलाना इतना आसान नहीं है. कोल को जलाना, अगर नॉर्मल कोयले के सेगड़ी की बात करेंगे, बारबेक्यू की बात करेंगे, तो इतना डिफिकल्ट होता है कि आपको रॉकेल डाल के उसको जलाना पड़ता है या कुछ करके उसको जलाना पड़ता है. तो आप सोचिए कि बॉयलर में जहां पर 80 टन्स पर आवर या 150 टन्स पर आवर के हिसाब से कोल बर्न होता है, वहां पर आपका बर्निंग रेट या बर्निंग प्रोसेस कितना कॉम्प्लिकेटेड रहेगा. ओके, तो इसके लिए यहाँ पे हम लोग देखने वाले हैं, इसको कोल कैसे प्रोवाइड करते हैं, उसको गैस कैसे प्रोवाइड करते हैं या एयर कैसे प्रोवाइड करते हैं, एंड देन इसका इग्निशन सिस्टम कैसे होता है. यहां तक सबको समझ में आया? अभी हम क्या देखने वाले हैं? परफेक्ट. सो सबसे पहले होता है कोल स्टोरेज. कोल हैज टू बी स्टोर्ड फॉर नेक्स्ट मिनिमम 3 मंथ ऑफ ऑपरेशन. 3 मंथ ऑफ ऑपरेशन तक क्या होना चाहिए आपके पास? कोल रिजर्वायर जो है वो होना चाहिए. आफ्टर दैट वी हैव टू सेपरेट द कोल फ्रॉम इट्स अनवांटेड पार्ट, जैसे कि उसमें कुछ मिट्टी आ गया, उसमें कुछ लोहा आ गया, उसमें कुछ और अनवांटेड चीजें आ गई, तो उसमें मेटालिक मैग्नेटिक सेपरेटर होता है कोल हैंडलिंग प्लांट में. ओके, सो कोल हैंडलिंग प्लांट में यू कैन हैव द मैग्नेटिक सेपरेटर, यू हैव द सेपरेटर विद द साइजेस. ओके, तो साइजेस के अकॉर्डिंग भी कोल का सेग्रीगेशन होता है. आफ्टर दैट कोल हैंडलिंग प्लांट ऑल्सो हैज कोल मिल. कोल मिल का मतलब है कोल को जो क्रश करता है, क्रशर जैसा रहता है. एंड देन दिस पर्टिकुलर क्रश्ड कोल इज स्टोर्ड इन द बंकर्स. तो बंकर क्या होता है, बंकर इज अ वन टाइप ऑफ कंटेनर जिसकी जिसके साथ जिसके आउटलेट के साथ वो जो कोयला है जो आपके स्टोरेज से आया है वो वहां पे स्टोर रहता है एक दिन के ऑपरेशन के लिए. मतलब एक दिन अगर 8 घंटे 8 आवर्स का आपका शिफ्ट है तो 8 आवर्स में जितना कोल लगेगा, ऐसे 3 times मतलब 24 आवर्स के लिए जितना कोल लगेगा उतना वो बंकर में कोल स्टोर रहता है. ओके, सो आई विल शो सम फोटोग्राफ्स टू यू ऑल्सो सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड विजुअलाइज. ओके, मेरा जो डिग्री है बी जो मैंने किया था, इट वॉज वेरी स्पेसिफिक इन द थर्मल पावर प्लांट, सो आई एम एबल टू शो यू दोज डिटेल्स. सो आई होप यू विल टेक द एडवांटेज ऑफ दैट. नाउ इसमें क्या होता है कि वेन वी हैव दिस कोल बंकर्स प्रोवाइडिंग द कोल टू द कोल मिल स्टार्ट्स क्रशिंग द कोल एंड कन्वर्ट इट इनटू द पाउडर फॉर्म. नो व्हाई कोल इज बीइंग क्रश्ड इनटू द पाउडर फॉर्म, और वी कॉल इट एज अ पल्वराइजर. पल्वराइजिंग फॉर्म में क्यों किया जाता है कोल को? सो दैट द सरफेस एरिया ऑफ द कोल विल इंक्रीज. द सरफेस एरिया ऑफ द कोल will increase, and because of which the burning is easy, burning made easy, as well as
इफिशियंसी ऑफ द बर्निंग इज इंक्रीज। और आपने देखा होगा कि अगर बर्निंग प्रोसेस होने के बाद अगर कोई रेसिड्यू बचता है, इसका मतलब वो बर्निंग प्रोसेस बराबर नहीं हुआ है। और जितना अगर आपने 100 रुपए का कोल परचेस किया है तो जला सिर्फ उसमें से 50 रुपए का ही, तो ऐसा ना हो इसलिए भी उसको हम क्या करते हैं, सरफेस एरिया को बढ़ा देते हैं। ओके, यहां तक क्लियर हुआ। अभी ये कोल हमें हमारे बॉयलर तक पहुंचाना है जहां पे ये जलने वाला है। अभी ये पहले से ही पाउडर फॉर्म में है। अभी आपने देखा होगा आपके घर में टालकम पाउडर होती है, उसको अगर आपने गलती से फैन चालू है और आपने हाथ में ले लिया, व्हाट हैपन, अलोंग विद दैट फोर्स ऑफ एयर आपका जो टालकम पाउडर है वो इधर उधर, यस इधर उधर उड़ने लगता है। तो सेम उसी टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं यहाँ पे, और ये जो यहाँ से एयर आ रही है वो एयर आपको एयर प्री हीटर से, मतलब ये हवा डायरेक्टली हम बॉयलर में नहीं डालते हैं, उससे पहले गर्म करते हैं। ओके, जिस तरह से यहाँ पे पानी को ठंडा किया था, लो प्रेशर हीटर में पानी को गर्म किया था, यहाँ पे हाई प्रेशर हीटर पे पानी को गर्म किया था, उसी प्रकार से यहाँ पे हमने एयर को भी क्या किया है, एयर प्री हीटर नाम के हीट एक्सचेंजर में गर्म किया है। अभी ये गर्म क्या बनी, ये एयर जो थी पहले एटमॉस्फेयर में थी, अभी वो बनी हॉट एयर। अभी ये हॉट एयर जो है ये आपके बॉयलर में चली गई कोल को साथ में लेते हुए, ओके, और ये कोल के साथ ये हॉट एयर भी मिल गई और वहां पर आपके बॉयलर में फायरिंग या उसको बर्निंग प्रोसेस जो है वो शुरू हो गया विद द हेल्प ऑफ इग्निशन सिस्टम। तो इग्निशन सिस्टम में क्या होता है, फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव ऑयल गन्स, जिसमें से ऑयल पहले इम्पिंच किया जाता है और ऑयल बर्न किया जाता है, उसके बाद धीरे धीरे कोल जो है वो ऐड किया जाता है बर्निंग प्रोसेस में, और जैसे ही सभी साइड से बॉयलर बर्न होना चालू होता है बॉयलर के अंदर, तो दो टाइप के ऐश जो है वो निकलते हैं। ओके, दो टाइप के जो ऐश है वो निकलते हैं। कैसे निकलते हैं वो हम देखते हैं, बट बिफोर दैट हम ऐसा कंसीडर करते हैं कि कोल बर्न होने के बाद ऐश जो है वो बॉयलर में कहां पे जाएगा, नीचे जाएगा। ओके, बॉयलर में वो ऐश जो है वो नीचे जमा होगा और वहां से हम उस ऐश को ऐश हैंडलिंग प्लांट में फेंक देते हैं या फिर वहां से उसको डिस्पोज ऑफ करते हैं, और फिर वो ऐश स्टोरेज या ऐश डिस्पोजल में चला जाता है, जहां पे ऐश का ब्रिक्स बनाते हैं, ऐश का बहुत सारा आर्टिकल्स बनाते हैं, या फिर जहां पर ओल्ड कोल माइंस है, जहां पर ओल्ड कोल माइंस है वहां पे जो अभी जगह बन गई है, ओके, वॉइड बन गया है, स्पेस बन गया है, कोल तो हमने निकाल दिया, बचा क्या उधर जगह, एक वॉइड बच गया, वहां पे जाके ये ऐश को डंप करते हैं। ठीक है, तो इस तरह से ये कोल ऐश और ये सब समझ में आ गया आपको, एयर भी समझ में आ गया। अभी क्या होता है कि हमने जो पानी दिया था अंदर और ये जलना भी चालू हो गया, ये जलने के बाद यहाँ पे ये जो पानी आया था बॉयलर में उसका स्टीम बन गया। अभी ये स्टीम जो है वो यहां से स्टीम डक्ट बोलो या उसको स्टीम पाइप बोलो या स्टीम जो भी उसका मैनिफोल्ड है वो बोलो, ओके, देयर आर मेनी टेक्निकल वर्ड्स व्हिच आई डोंट वांट टू इंट्रोड्यूस टू यू बिकॉज ऑफ विच यू मे गेट कन्फ्यूज्ड और यू हैव टू पे मोर अटेंशन, जो आपके लिए शायद अभी डिफिकल्ट है, बट स्टिल यू पे अटेंशन, यू विल लर्न। ओके, तो स्टीम जनरेट होने के बाद ये स्टीम में कुछ परसेंटेज मॉइस्चर बोलिए या फिर वाटर कंटेंट बोलिए, ओके, मॉइस्चर या फिर वाटर कंटेंट, ये दोनों वहां पे प्रेजेंट रहता है, एंड फॉर दैट वी नीड टू सुपर हीट द स्टीम। अभी आपने सुपर हीट नाम सुना नहीं होगा, सुपर हीट का फंक्शन नहीं सुना होगा और सुपर हीट का टेक्निकल डेफिनेशन भी नहीं सुना होगा। तो क्या होता है ना कि आपको एक और मजेदार बात मैं बताता हूं,
अभी आपने सुना होगा कि वाटर का बॉइलिंग पॉइंट कितना है, जरा चैट बॉक्स में मुझे बताओ एवरीवन, व्हाट इज द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ द वाटर? 100 डिग्री सेल्सियस। हाँ कौन है ये हीरो? 100, सब लोगों ने 100 डाला, इसने अनम्यूट करके बोल दिया। ठीक है, तो अभी ये जो 100 डिग्री सेल्सियस जो है ना, सबका हो गया क्या लिख के? वाटर का बॉइलिंग पॉइंट क्या है? अभी 100 डिग्री सेल्सियस तो लिखा आपने, संदेश थोड़ा शाना बन के आसी लिखता है। ठीक है संदेश, तेरा संदेश मैं देख रहा हूं। ओके सो एक ने भी सही जवाब नहीं लिखा है। 100 डिग्री सेल्सियस एट एटमोस्फेरिक प्रेशर, बॉइलिंग पॉइंट जो है दैट इज 100 डिग्री सेल्सियस एट एटमोस्फेरिक प्रेशर। तो जैसे ही वाटर का प्रेशर चेंज होता है, उसका बॉइलिंग पॉइंट चेंज होता है। इजेंट इट इंटरेस्टिंग? इंटरेस्टिंग लग रहा है आपको ये अभी? सो यस बिकॉज द बॉयलर फीड पंप हैज इंक्रीज द प्रेशर ऑफ द वाटर, तो अभी बॉयलर में 100 डिग्री पे पानी गर्म नहीं होगा, या मतलब स्टीम नहीं होगी, वो 250 240 डिग्री पे होगी। ओके और वो स्टीम जो 200 डिग्री टेम्परेचर पे है, वो यहां से जाके जिसमें वाटर कंटेंट हो सकते हैं, तो उसको वो 250 उसका बॉइलिंग पॉइंट है अभी उस पॉइंट पे, उस प्रेशर पे, तो हम क्या करते हैं उसको 250 डिग्री से ऊपर, मतलब सुपर सुपर हीट करते हैं। किसके ऊपर? बॉइलिंग पॉइंट के ऊपर उसको हीट करते हैं। ओके तो सुपर हीटर में ये काम होता है। अभी सुपर हीटर ये काम कैसे कर पाता है? सुपर हीटर में यहां से हीट का सोर्स कौन है? तो वो है फ्ल्यू गैसेस। यहाँ पे एक एरो दिख रहा है आपको, जैसे ही कोल बर्न होता है तो उसका जो स्मोक होता है, वो स्मोक कोई बर्फीला नहीं रहता है, वो स्मोक भी गर्म रहता है। और हम लोग क्या करते हैं, वो स्मोक में से, वो फ्ल्यू गैस में से भी जो हीट है, वो हीट को एक्सट्रैक्ट करने का कोशिश करते हैं। कैसे करते हैं वो देखते हैं। तो वो सुपर हीटर जो है, वो ये स्टीम को फ्ल्यू गैसेस के मदद से सुपर हीट करता है, और वो सुपर हीटेड स्टीम आपको मेन वॉल के जरिए टरबाइन को दी जाती है जो हाई प्रेशराइज है। ओके यहां तक समझ में आया? मतलब पानी कहां से चालू हुआ? टरबाइन से, लो प्रेशर स्टीम, कंडेंसेट कूलिंग वाटर, देन हाई प्रेशर लो प्रेशर हीटर, बॉयलर फीड पंप, इकोनोमाइजर, और फिर इधर से बॉयलर, बॉयलर से स्टीम, स्टीम से सुपर हीटर से वापस स्टीम। तो ये हो गया आपका फीड वाटर का पूरा साइकिल, फीड वाटर एंड स्टीम साइकिल, ये पूरा हो गया। ओके अभी ये सुपर हीटर जो होता है, यहां पर तो वो बॉयलर के बाहर दिखाया है, यहां पर तो ये बॉयलर के बाहर दिखाया है, बट इन रियल लाइफ ये सुपर हीटर मैकेनिज्म बॉयलर के अंदर ही होता है। ओके अब ये बॉयलर के टाइप्स अलग अलग होते हैं, क्या टाइप्स होते हैं वो भी हम देखेंगे। बट आफ्टर द फ्ल्यू गैस इज गिविंग हीट टू द सुपर हीटर, दैट हीट इज अगेन एक्सट्रैक्टेड एट द इकोनोमाइजर। इकोनोमाइजर का काम क्या है? जो फीड वाटर आ रहा है उसे गर्म करना बाय यूजिंग द फ्ल्यू गैसेस। तो फ्ल्यू गैसेस का इस्तेमाल करके इकोनोमाइजर क्या कर रहा है? फीड वाटर को गर्म कर रहा है, एंड देन बचा हुआ जो फ्ल्यू गैस है वो आपके एयर फ्री हीटर में अपने इनकमिंग एयर को हीट करने के लिए काम में आता है, और फिर यहां से फ्ल्यू गैस जो है वो चिमनी के तरफ जाता है। अभी जब ये चिमनी मतलब स्टैक, मतलब आपका उधर से एटमोस्फेयर में जाने वाला स्मोक का ये जगह, तो ये जो प्रोसेस है उसमें एक और चीज रहता है, उसका नाम है ESP। क्या नाम है उसका? ESP, इलेक्ट्रो स्टैटिक प्रेसिपिटेटर। इलेक्ट्रो स्टैटिक प्रेसिपिटेटर वो क्या करता है, ये फ्ल्यू गैस में से जितना भी फ्लाई ऐश का कंपोनेंट है। नाउ व्हाट डू यू मीन बाय फ्लाई ऐश? फ्लाई ऐश का मतलब ये है कि कोल बर्न होने के बाद उसमें कुछ डस्ट पार्टिकल ऐश के उड़ने लगते हैं, मतलब उसके साथ वो चले जाते हैं।
तो उसे अलग करने का काम ये ईएसपी करता है। ओके, तो यहां तक सबको समझ में आया? परफेक्ट। तो अब ये डायग्राम ड्रॉ करो, जैसे ही ड्रॉ हो जाएगा टाइप डन इन द चैट बॉक्स। सर शॉर्ट फिल्म निकालेगा तो चलेगा?